जब मैं बादल बन। आप सभी के स्वागत है मगहिया रिंगटोन ऑफिशियल चैनल में। तो आप सबके नाम से रिंगटोन के बनाकर नहीं दिया हूँ। इस जुबिन नौटियाल के गाना पर हिंदी रिंगटोन के बनाकर दे दिए हैं। तो इस रिंगटोन के आप सभी अपना मोबाइल में डाउनलोड करके अपना मोबाइल में सेटिंग कराना चाहते हैं इस रिंगटोन वीडियो के, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक के दे दिए हैं। जाकर आसानी पूर्वक से लिंक के डाउनलोड करके अपना मोबाइल में सेटिंग कर लीजिएगा। नहीं आता है करने तो अगल बगल भाई से करवा लीजिएगा। अपने नाम के रिंगटोन के बनवाना चाहते हैं तो कमेंट में अपना नाम लिख दीजिएगा, मैं बना कर दे देंगे।